हाँ, हमने जो पीसी बिल्ड किया है वो कस्टमर के प्रेफरेंस की वजह से किया है। पूरा कस्टमर ने हमारे पास सोशल मीडिया देख के आए थे, इंस्टाग्राम यूट्यूब सब देख के। टोटल पूरा का पूरा पीसी बजट जो आप जानना चाहेंगे वो देखते हैं कस्टमर के रिव्यू की तरफ से। आप कस्टमर का रिव्यू भी देख सकते हैं। तो सर बताइए आपको कैसा लगा मेटावर्स का पूरा? सर बेस्ट सर्विस है यहाँ पे। जैसे कि 2 दिन पहले मैं यहाँ पे आया था प्राइस लेने के लिए सिर्फ। यहाँ पे अंकुश भाई है, गौरव भाई है, एकदम बेस्ट सर्विस, बेस्ट क्लाइंट सेटिस्फैक्शन यहाँ पे आपको मिलेगा। तो मैंने मेरा ड्रीम पीसी यहाँ पे बिल्ड किया। आप भी आइए, मेटावर्स इन्फो के ऊपर विजिट कीजिए। तो मेटावर्स कहाँ से और कैसे मिला? बेसिकली मैं यूट्यूब कर रहा था, तो रैंकिंग में मुझे एक बेस्ट और अफोर्डेबल पीसी में इनका एक मुझे वीडियो दिखा था। वो वीडियो देख के मैंने गूगल पे सर्च किया और डायरेक्टली यहाँ पे मैं पहुंचा। तो इंस्टाग्राम पे भी अच्छे खासे इनके फॉलोवर्स है, आप भी इनको इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। और यहाँ पे अगर आपको कुछ गेमिंग पीसी बनाना हो तो यहाँ पे एक बार आप विजिट कीजिए। थैंक यू सर, रिव्यू बहुत मैटर करता है। और आपको जो भी है COD ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है, डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है।